दिस वीडियो इज़ पावर्ड बाय माई फूड। सो फ्रेंड्स, अगर आप एक प्रो लेवल का फोटोग्राफर हैं तो आप फूड आइटम के जो भी सैम्पल पिक्चर्स होता है उसे आप क्लिक करके इस एप्लीकेशन में लॉगिन करके इसे आप अपलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने यहाँ पर इस एप्लीकेशन का लिंक दे दिया है, जाओ डाउनलोड करो और आपको यहाँ पर आपके जो फ़ोटोज़ होते हैं वो ट्रेंडिंग में भी देखने को मिल जाएगा अगर आप एक प्रो लेवल का फोटोग्राफर हैं तो फूड आइटम्स का। तो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में जाके इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। चेक डिस्क्रिप्शन फॉर मोर इन्फॉर्मेशन। Redmi Note 5 Pro के अपडेट के बाद बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आते हैं जिसमें से बग्स का बहुत ज़्यादा यहाँ पर बातें की जाती है, जिसमें से सबसे मेजर प्रॉब्लम है साउंड प्रॉब्लम। यानी कि Redmi Note 5 Pro के अंदर साउंड का जो आउटपुट है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर डिक्रीज़ हो जाता है। आज के इस वीडियो में मैं आपको साउंड सैंपल भी बताऊंगा कि कैसे आप इसे सही कर सकते हैं। साथ ही साथ आप खुद से भी साउंड को यहाँ पर इंक्रीज़ करने के लिए कुछ ऐसे टिप्स फॉलो कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर बहुत सारे बग्स आपको हर अपडेट के अंदर देखने को मिल जाता है। जैसे कि 10.3 के स्टेबल वर्जन में आपको डार्क मोड का बग्स मिलता है, बैटरी बैकअप का बग्स मिलता है और इसे आप सॉल्व कर सकते हैं रीसेट करके या फिर हार्ड रीसेट करके। अगर आपने अभी तक रीसेट या फिर हार्ड रीसेट का वीडियो नहीं देखा है कैसे करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से जाके आप अपने फ़ोन को हार्ड रीसेट कर सकते हैं। आपका जो भी बग्स है वो फिक्स हो जाएगा। अब बात करते हैं साउंड प्रॉब्लम को। तो यहाँ पर मेरे पास दो स्मार्टफोन हैं, एक है वीटा वर्जन पर और एक है स्टेबल वर्जन पर, और दोनों में बहुत ही ज़्यादा फ़र्क है साउंड का, जो कि मैं आगे आपको सैंपल साउंड भी सुनाऊंगा जिससे आप समझ पाएंगे। तो पहला टिप्स आपको ये फॉलो करना है कि आप अपने स्पीकर में एक बार देखना अच्छे लाइट में कि उसमें डस्ट पार्टिकल है कि नहीं, और अगर डस्ट पार्टिकल है तो आप खुद से अगर क्लीन कर सकते हो सही तरीके से तो आप कर लेना। अगर नहीं कर सकते हो तो नियरेस्ट के मोबाइल रिपेयरिंग शॉप में जाना, उसके पास बहुत सारे क्लिप होते हैं, बहुत सारे ऐसे गैजेट्स होते हैं जहाँ पर वो आपके फ़ोन को अच्छे से क्लीन कर देंगे और आपका साउंड जो है वो इम्प्रूव हो जाएगा। और ये टिप्स अगर आप फॉलो करके अगर आपका साउंड का प्रॉब्लम अगर फिक्स नहीं होता है तब आपको आपके नियरेस्ट के सर्विस सेंटर में आपको विज़िट करना होगा, और गारंटी देता हूँ कि आपकी जो भी साउंड की प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी। ऐसा बहुत बार देखा गया है कि बहुत सारे अपडेट करने के बाद ऑटोमेटिकली आपका साउंड बहुत ही डिक्रीज़ हो जाता है और ऐसा लगता है कि आपका साउंड का जो आउटपुट है या फिर आपका स्पीकर जो है वो बिल्कुल फटा फटा टाइप का आपको देखने को लगता है, उसका अजीब सा साउंड आपको देखने को मिल जाता है। तो मैंने अपने स्टेबल वर्जन में नियरेस्ट के सर्विस सेंटर में जाकर दिखाया और मेरा फ़ोन वारंटी में था और 1 रुपये भी खर्च नहीं है। उन्होंने एक सॉफ्टवेयर यहाँ पर अप्लाई किया फ़ोन के अंदर और मेरा साउंड काफ़ी इम्प्रूव हो गया। अगर आपका साउंड यानी कि आपका स्पीकर बहुत ही बेकार हो जाता है तो वो स्पीकर भी चेंज कर देते हैं, बस आपका यहाँ पर वारंटी होनी चाहिए फ़ोन की। अगर नहीं होगी तो आपको कुछ चार्जेस लेंगे, बिल्कुल सही हो जाएगा। तो अभी आप सुनो जिसमें मैंने यहाँ पर स्पीकर सही करवाया है, इसका साउंड सैंपल। और ये है दूसरा फ़ोन जिसमें मैंने अभी तक सही नहीं करवाया है, और इसका जो सैंपल साउंड है वो भी आप सुनो, आपको फ़र्क समझ में आ जाएगा। डिफरेंस मिला तेरे को? तेरा थोड़ा बैठा बैठा लग रहा है, मेरा हमको लाउड है, तेरा बैठा बैठा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बहुत ही दोनों में साउंड का फ़र्क है, और मैं आपको एक बार दोनों को एक साथ यहाँ पर प्ले करके दिखाता हूँ।
सो फ्रेंड्स यहाँ पर क्लियर है कि यहाँ पर जिसमें स्पीकर का काम हुआ है, यानी कि जिसमें मैंने सर्विस सेंटर विजिट किया वो काफ़ी बढ़िया साउंड आउटपुट दे रहा है, और जिसमें मैंने अभी तक यहाँ पर विजिट नहीं किया है और इसके अंदर जो भी मतलब प्रॉब्लम था वो फिक्स नहीं हुआ है, उसमें बहुत ही कम साउंड है। तो फ्रेंड्स आपने यहाँ पर प्रूफ के साथ देखा कि जिसमें मैंने सर्विस सेंटर विजिट नहीं किया है उसके अंदर जो बग्स था साउंड का, जिसकी वजह से यहाँ पर ऑटोमेटिकली आपका साउंड डिक्रीज़ हो जाता है, वो सही नहीं हो रहा है। मैंने 2 प्रोसेस आपको बताएं। पहला प्रोसेस कि आप खुद से वहाँ पर अगर आप स्पीकर के अंदर में देखो डस्ट वगैरह है तो आप क्लीन करो, नियरेस्ट के जो भी मोबाइल रिपेयरिंग शॉप है वहाँ पर जाके आप यहाँ पर ठीक करवा सकते हो। अगर नहीं होता है और आपका फ़ोन अगर वारंटी में है तो आप सर्विस सेंटर विजिट करो, वो सॉफ्टवेयर अपडेट करेंगे, उससे अगर आपका स्पीकर सही हो जाता है तो अच्छी बात है। अगर आपका स्पीकर सॉफ्टवेयर अपडेट से नहीं अच्छा होता है तो स्पीकर वो चेंज कर देंगे। और बिल्कुल आप सही तरीके से देखना कि अगर वो स्पीकर चेंज करते हैं तो उन्होंने उसका सही से बिल दिया है कि नहीं, और वो रियली में स्पीकर को चेंज किया है कि नहीं, वो भी आप ज़रूर देखना, क्योंकि बहुत ही बार ऐसा होता है कि वो स्पीकर चेंज नहीं करते हैं, बस आपको यहाँ बिल बना के देखने को मिल जाता है। तो ये छोटे छोटे जो भी यहाँ पर डाउट्स हैं और जो भी यहाँ पर स्पीकर का प्रॉब्लम है, इन दोनों तरीक़ों से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। बहुत दिनों से सभी के फ़ोन के अंदर ये प्रॉब्लम आ रहा था, इसलिए मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाया। उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, और अगर आपके डार्क मोड वाला बग्स है तो उसके लिए आप अपने फ़ोन को हार्ड रीसेट भी कर सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो दे दिया है जिसमें मैंने हार्ड रीसेट अपने फ़ोन को किया हुआ है MIUI 9 के अंदर, और सेम प्रोसेस है MIUI 10 के साथ। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही सपोर्ट करते हैं।